लोगों को ये तो एहसास ही नहीं होता कि टाइम इज मनी। जिसको जिस दिन ये एहसास अंदर से हो जाए टाइम की कीमत पूछनी है तो उस आदमी से पूछो जिसको डॉक्टर ने कह दिया कि बस 24 घंटे। 24 घंटे। ऐसे कई सारे पेशेंट हैं जिनको डॉक्टर ने कहा कि 2 महीने और 6 महीने और जब उन्हें पता चला